हाय सांग मैंने देखो आम आज गोटे कम्प्लेन देखा आसलु कैरियर एसी ठंडा होनी तो फ्रेंड्स देखिपे मुझे लिकेज टेस्ट कली पाइप टेस्ट कली इंडोर टेस्ट कली जना पड़लानी तो देखो आउटडोर खोली देखला पूरा माइनर माने एते छोट माइनर लिकेज थिला तो सर्फ पान रे भी जना पड़ुनथला तो गोटे अधघंटाटी लगिला से टेस्टिंग पूरा मत कन्फर्म करने देखिपे केते माइनर लिकेज थिला तो फ्रेंड्स आम एबे करदेलु वेल्डिंग तो वेल्डिंग कर गैस चढ़ेबा गैस चढ़ेला आउ थे मुझे चेक करी कौड़ी लिकेज अच्छी कौन तो फ्रेंड्स वीडियो भल लाइक एंड सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स थैंक यू सो मच।